क्या खरीदा ये भाई 11,300 रुपये का खरीदा है और 600 रुपये इसकी डिलीवरी चार्जेस पड़े हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये देखे ना, इसको सारा दिखाएं ज़रा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको जोड़ लिया है 1 घंटे की मेहनत के साथ। हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद है, अच्छा प्रोडक्ट है। तो कौन कौन से परिंदे हैं आपके पास? मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह मोर हैं और लव बर्ड हैं, कॉकटेल हैं, बजरी पैरट हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो दोस्तों? हमने ये पिंजरा ऑनलाइन परचेज़ किया था, तो आज हमें मिला है 3 दिन के बाद। तो इसको खोलते हैं कि किस तरह की क्वालिटी है इसकी, तो चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों शुरू करने हैं पिंजरे नू, देखते हैं कि किस तरह की क्वालिटी है इसकी। वैसे भैया आपने कितने का ख़रीदा है? 11,300 का। 600 रुपया कार्गो सर्विस का। ये हमारे वैस भाई हैं, ये शौक करते हैं तोतों का, पैरट का शौक है इनको। इन्होंने बहुत ही प्यारे और आला नस्ल के रखे हुए हैं परिंदे। तो आपको बाद में परिंदे भी चेक कराते हैं। जी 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 जी। चार ट्रे हैं। ये नीचे किस लिए होती है? ठीक है, पार्टीशन के लिए। जी जी ठीक है। जी जी, ये इसके सारे पार्ट अलग हैं। ठीक है। बहुत क्वेश्चन
जी अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, हमने ये पिंजरा कंप्लीट कर लिया, जोड़ लिया। तो आपको कैसा लगा ये पिंजरा? हमें तो बहुत ही पसंद आया माशाल्लाह। तो मानी भाई, आपने कितने का ख़रीदा ये? ये भाई 11,300 रुपये का ख़रीदा है, और 600 रुपये इसकी डिलीवरी चार्जेस पड़े हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये देखे ना, इसको सारा दिखाएं ज़रा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको जोड़ लिया है 1 घंटे की मेहनत के साथ। हमें तो बहुत ज़्यादा पसंद आया है, अच्छा प्रोडक्ट है। तो अब आप बताएं, ये आपको अच्छा लगा, कैसा लगा है हमारा पेज? अगर अच्छा है तो फिर बताएं। ठीक है जी, माशाल्लाह हमें भी बहुत मनी भाई आपका ये पिंजरा पसंद आया। थैंक यू सो तो मच। आपने काफ़ी माशाल्लाह परिंदे वगैरह रखे हुए हैं। जी जी बिल्कुल। कौन कौन से परिंदे हैं आपके पास? मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह मोर हैं, और लाव बर्ड हैं, कॉकटेल हैं, बजरी पैरट हैं, और साथ में मैंने कबूतर भी रखे हुए हैं कुछ अपने शौक के लिए थोड़े से। तो हमें किस दिन शो कराएंगे ये इनका? इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपको वो सभी कुछ दिखाएंगे, और आपके व्यूवर को भी। इंशाल्लाह जी, ज़रूर इंशाल्लाह।